सो हे गाइस, वंस अगेन वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल बॉय फ्रॉम हिल सीगर 05। तो कैसे हैं आप लोग? होप करता हूँ सब बढ़िया होंगे और मज़े में होंगे। तो गाइस, अभी काफ़ी दिन के बाद रेस्ट करा है। आज ऑफ ड्यूटी हूँ मैं। आपको पता है आजकल मैं टैक्सी गाड़ी लेके दिल्ली पिथौरागढ़ जा रहा हूँ। तो गाइस, आज अभी भुप्पी लोग घर आए हैं और काफ़ी टाइम से मैं मिला भी नहीं हूँ, पवन से भी नहीं मिला हूँ, भुप्पी से भी नहीं मिला हूँ। तो अभी मैं जा रहा हूँ मार्केट की तरफ, चलते हैं। और आज कुछ मेरे दिमाग में खुरापाती सूझ रहा है। मैं कमांडर का एग्जॉस्ट का कुछ साउंड चेंज करने की सोच रहा हूँ। चलते हैं, अभी जो जो होगा वो आपको दिखते जाएगा। सो चलते हैं। और मौसम देखो, हो रहा है तगड़ा। कल तो बहुत भयंकर बारिश हो रही थी काफ़ी टाइम से गाड़ी में। अभी धूल देखो कितनी हो गई है, खड़ी है गाड़ी। अरे भयंकर। और अभी धुलाने का कोई फ़ायदा नहीं है क्योंकि कीचड़ हो रहा है रोड में। चलो। तो गाइस, अभी निकल चुके हम लोग बड्डा से, मार्केट की तरफ जा रहे हैं। अभी एग्जॉस्ट खुलवाएंगे आज हम। विनोद भैया भी हमारे साथ और पवन रुका आगे। भुप्पी को भी कॉल कर दिया है, उसको भी लेना है, पिकअप करना है। ठीक है। सो गाइस, अभी भुप्पी भी आ गए हैं। इस बीच हमने बहुत काम निपटाया, अपने अंकल को छोड़ा, चालान चुकाया और अभी हम लोग जा रहे हैं मोटो जोन पे। देखते हैं वहाँ पे कुछ होता है तो इसका एग्जॉस्ट साउंड चेंज कोशिश करते हैं। अभी कुछ है नहीं, मतलब कि पक्का नहीं है, ये वहाँ पहुँच के पता चलेगा। चलते हैं फटाफट। और कैसी आवाज़ आएगी वो तो बाद में ही पता चलेगा। पहुँचने वाले हैं। मौसम भी खतरनाक हो गया है। बंद तो नहीं है कहीं ना, दुकान में होगा तो। पहुंच गए हैं मोटो जोन में। गाड़ी लगाने के लिए जगह ही नहीं यहाँ पे। तो गाइस, अभी वाला हिस्सा खोलने हैं आगे, जो मोटा वाला है इसके आगे पे लगाएंगे एग्जॉस्ट। बारिश भी आने लगी है। बात फेमस होते हैं जब लोग दिखाना ये। खुल गया भैया। पर ये करूँ आएगी आवाज़ तगड़ी, हाँ ना।
सब एकरा बाबू की लगने जा रहे हैं। तो गाइस आ गए हैं टेस्ट राइड पे। भाई साहब कई तगड़ी आवाज आ रही है। कुछ तो हो रहा है। ये सही कहा आपने। तगड़ी आ रही है, सही है, मजा आ रहा है, मजा आ रहा है। कई तगड़ी आ रही है। मौसम हो रहा है ठंडा, मतलब बर्फ पड़ रही है। तो गाइस देखो अम्मुदा की दुकान का कलेक्शन, काफ़ी सारे हेलमेट हैं यहाँ पे। पवन और पुप्पी अभी चेक कर रहे हैं, टाइम पास। और अभी हम लोग एग्जॉस्ट नहीं लगा रहे हैं गाड़ी में, बिना एग्जॉस्ट के ही जा रहे हैं। बस निकलते हैं थोड़ी देर में, बाद में घर पे लगा लेंगे अड्डा में। मस्त लग गया भाई हेलमेट, सही लग रहा है यार, ये ले सकते हैं इसको। दिखा 1500 में देंगे तो ले लेंगे बोल रहा है। पुप्पी ने एक हेलमेट भी ले लिया अभी यहाँ से। कैसा लग रहा है कमेंट करके बताना। मैचिंग भी कर रहा भाई। भाई पूरा ऑल ब्लैक, सॉरी तगड़ा लग रहा है अब। चलो ठीक है अम्मुदा, मिलते हैं बाद में। क्या करे? तो गाइस अभी हम लोग जा रहे हैं घर को, बुप्पी भी जा रहे हैं। अब देखते हैं अगर शाम को आएंगे तो कंटिन्यू करूँगा व्लॉग, वरना घर जाके व्लॉग एंड कर देंगे। बाय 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 गाइस, मिलते हैं बाद में। आएगा नहीं वापस? जय हो। चल ठीक है। कहाँ से आया पानी? मजा तो आ रहा है। पानी कहाँ से आए उड़ते? एक और इकट्ठा हो गया।
अभी मैं सोच रहा हूँ कि इसका मफलर जो खोल रखा है वो लगा देते हैं, क्योंकि उतनी खास कोई साउंड आ नहीं रही है। बस जो टर्बो की आ रही है वो बढ़िया आ रही है। मैं सुनाता हूँ एक बार आपको। चलते हैं एक बार, दीवानदा अगर खुला होगा तो वहाँ पे एक बार लगवा भी लेंगे। अगर नहीं खुला होगा तो फिर बाद में लगा लूँगा मैं। तो अभी वापस फिट कर रहे हैं इसको, तुरंत करके फिर जाते हैं घर को। सो गाइज अभी हम लोग वड्डा से वापस बाज़ार जा रहे हैं। हमने इसकी स्लो रनिंग कम करानी है। तो विनोद भैया फिर से आ गए हमारे साथ, और पवन को फिर से बुला लिया है, भुप्पी को भी बुला लेंगे। अब शाम होएगी है तो मैं घर से वापस आने वाला था, इससे बड़े अब शाम को ही जाऊँगा घर को आराम से घूम के। गाड़ी भी धुलानी है, बहुत गंदी हो रही है। क्या था ये? क्या हुआ? कुछ नहीं। पहुंच गए हम लोग कुमाड़ में। अभी यहाँ से हम लोग टनकपुर वाली रोड में जाएंगे। मेरा बैटरी करके एक है बैटरी की दुकान, उसके ऊपर पे है, पंप का काम करते हैं जो। जहाँ पे स्कॉर्पियो लगी है महिंद्रा का बोर्ड है, इसी साइड डालो, राइट साइड। आगे जगह है। तो गाइज अभी वहाँ पे मैं पता करके आया, गाड़ी की जो इंजन की आवाज़ है वो थोड़ी हमने स्मूथ करनी है, और मतलब थोड़ा कम करनी है आवाज़, उससे बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रही है अभी। वो कहते हो जाएगा। और भीड़ में आके हम लोग अभी मोमो खा रहे हैं। बहुत मिर्ची हो गई है भाई। फिर चलते हैं घर को। सो गाइस काफ़ी देर सनसेट का मज़ा लेके अभी हम लोग निकल रहे हैं घर को, और सूरज भी अब डूब गया है। चलते हैं, पवन को छोड़ते हैं, यूनत भैया को छोड़ते हैं, चलते हैं फिर सीधे घर को। सो गाइस फाइनली मैं पहुंच गया हूं घर। तो कैसा लगा आपको आज का मेरा व्लॉग? अभी जो गाड़ी का साउंड है वो हम लोग प्रॉपर मतलब फुल सिस्टम एग्जॉस्ट लग करवाएंगे। उसमें काम मिलेगा तो नहीं, उसका बैंड पाइप या कुछ भी मिलेगा नहीं, सब करवाना पड़ेगा। तो अभी बहुत जल्दी उसको भी करेंगे। आज का जो साउंड था वो कैसा लगा आपको कमेंट करके ज़रूर बताना। शायद काफ़ी लोगों को पसंद ना आए, पर ठीक है, अभी कुछ दिनों के लिए कभी कभी खोलने के लिए, एंजॉय करने के लिए खोलेंगे, वरना साइलेंट मोड में चलाएंगे। सो गाइस करते हैं व्लॉग एंड, मिलते हैं आपको अपने अगले व्लॉग में। जाने से पहले मेरा चैनल सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर कर देना। टेक केयर, बाय बाय, सी यू सून।